डियर स्टूडेंट्स, लास्ट क्लासेज में हमने डिस्कस किया है कि किस तरह से वी विल फाइंड आउट एफर्ट्स फॉर द प्रोजेक्ट एंड स्पेशली इन द टर्म ऑफ प्रोजेक्ट मैनेज प्रोजेक्ट मंथ। टुडे वी विल स्टार्ट यूनिट थर्ड इन विच वी विल डिस्कस अबाउट एक्टिविटी प्लानिंग एंड रिस्क मैनेजमेंट। सो इन दैट वी विल सी अबाउट प्रोजेक्ट शेड्यूल and detailed project schedule will help in making a project completion in time. So let us have some introduction first about activity planning. अब आप देखो कि कोई भी project, it is a responsibility of a project manager to plan properly so that it should be finished in time and within budget, that we know. So a detailed plan for the project must include a project schedule. And project schedule mein kya hoga? Project schedule mein hoga hamara ki project kab start hoga and project kab finish hoga. So we must have a start time and completion time, finish time. तो हमारा जो प्रोजेक्ट प्लान होगा है ना, दैट इज ऑल्सो कॉल्ड समटाइम एक्टिविटी प्लान। सो दैट प्लान हैव दिस फॉलोइंग प्रॉपर्टीज। प्रोजेक्ट प्लानिंग से क्या फायदा हुआ कि वी कैन नो इन एडवांस कि हमारे पास एप्रोप्रिएट रिसोर्सेज अवेलेबल है कि नहीं। और जब हम रिसोर्सेज की बात करते हैं तो वी टॉक अबाउट टेस्टर, कोडर एज वेल एज हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर ऑल। सो वी कैन नो इन एडवांस कि हमारे पास एप्रोप्रिएट रिसोर्सेज अवेलेबल है या नहीं। अब हमारे पास डिफरेंट एक्टिविटीज है, डिफरेंट टास्क है और मे बी कि वी हैव सम रिसोर्सेज। तो ऐसा नहीं हो कि सेम रिसोर्सेज को सेम टाइम डिफरेंट एक्टिविटी कंपीट कर रहा हो, यानी कि अलग अलग एक्टिविटी। सपोज वी हैव एक्टिविटी ए बी एंड वी हैव ए रिसोर्सेज आर, तो ए और बी दोनों एट ए टाइम आर को नहीं यूज कर रहा हो, तो दैट वी विल अवॉइड। और ये अवॉइडेंस कैसे पता चलेगा हमें? तो वी कैन मेक प्रोजेक्ट शेड्यूल और प्रोजेक्ट प्लान विद द हेल्प ऑफ दैट एक्टिविटी प्लानिंग। वी कैन नो विच स्टाफ कैरी विच एक्टिविटी। Now, if you have a detailed plan, then you can know whether actual achievement has been major or not. We know that we have a target or objective of the project. If objective is not met, then we have to replan. We can know about a time cash flow forecast. Suppose we have some target and we cannot meet that target, we are drift some from the target, then we have to replan project. So all these six are requirement we can know with the from the activity planning. So as a project manager, it is a really a challenging job and project manager har activity pe nazar rakhta hai, monitor karta hai. Adi use lagta hai ki koi bhi activity delay ho raha hai, us activity ko kuch aur resources chahiye, to they can know from this plan ki which activity can be delayed. So project cannot be delayed. That we will
see all these things in this chapter. So here in this chapter, we will study about projects and their activities and how the activities can be planned or scheduled such that the project should be completed in time within the budget. तो यहां तक हमने पहले भी डिस्कस किया था. अब एक्टिविटी प्लानिंग का ऑब्जेक्टिव क्या, व्हाट इज द ऑब्जेक्टिव ऑफ एक्टिविटी प्लानिंग. सबसे पहला तो हमारा है कि फिजिबिलिटी असेसमेंट. विद द हेल्प ऑफ प्लानिंग वी कैन नो वेदर आवर प्रोजेक्ट इज फिजिबल और नॉट. और जब हम फिजिबिलिटी की बात करते हैं तो इन ऑल रेस्पेक्ट, whether we have resources or not, whether that can be feasible within time or not. So we can know about feasibility of the project. Then second objective hamara kya hai, resource allocations. There can be different activities. Kai baar aisa ho sakta ho ki koi activity abhi start hone mein time hai, तो वी कैन टेक रिसोर्सेज फ्रॉम देयर एंड वी कैन पुट टू अनदर एक्टिविटी. एक्टिविटी सारे के सारे एक्टिविटी पैरेलली नहीं चल सकते. कुछ एक्टिविटी तब स्टार्ट होंगे जब पहला एक्टिविटी हमारा फिनिश हो चुका होगा. तो उस तरह से हमें ऑब्जेक्टिव ऑफ एक्टिविटी प्लानिंग हेल्प्स इन रिसोर्स एलोकेशन टू डिफरेंट एक्टिविटीज. We can find out detailed costing of the project. And the last one, which is very important, motivation and coordinations. Project manager का ये role होता है कि time to time वो अपने team members को motivate करते रहे. Motivation is a very important factor to complete project on time. And coordinations. कई बार ऐसा भी हो सकता हो कि same person may are working on more than one project. और ऐसा भी कई बार होता है कि different department से people are coming to work on a single project, which a particular project manager is taking care of. तो वो अब project manager and team members में coordination हो एंड कोऑर्डिनेशन के कोऑर्डिनेशन इस तरह से हो कि हमारा जो प्रोजेक्ट है वो टाइम पे डिलीवर हो. तो उसके लिए हर एक्टिविटी टाइम पे होना चाहिए. तो वी विल सी हाउ वी कैन मेक ए शेड्यूल ऑफ एक्टिविटीज सो दैट आवर प्रोजेक्ट शुड फिनिश ऑन टाइम. सो एक्टिविटी प्लानिंग एंड शेड्यूलिंग टेक्निक्स आपको हेल्प करेगा कि आपका जो प्रोजेक्ट है वो मिनिमम टाइम में कंप्लीट हो जाए और द कॉस्ट शुड बी एफेक्टिव कॉस्ट, एक्सेप्टेबल कॉस्ट, विच वी हैव डिस्कस विथ आवर क्लाइंट. देन इज वेयर टू प्लान दिस. अब आप देखो कि प्लानिंग कोई ऐसा नहीं है कि प्लानिंग इज ऑन गोइंग प्रोसेस ऑफ रिफाइनमेंट. टाइम टू टाइम वी चेंज आवर प्लान ऑल्सो विथ मीटिंग विथ टीम मेंबर्स. और जब हम प्लान को चेंज करते हैं तो वी हैव सम इटरेशन. और हर बार जितने बार आप इटरेशन करते हो है ना, your schedule become more detailed and more accurate than the last one. So iteration will help us in making the schedule. Those schedule will help us in what? Target hamara kya hai? Hamara sirf target hai ki we should deliver the project on time and within budget. So the time, the estimate, it will estimate time scales and risk of not achieving target completion date
or keeping within the budget. So we can know when our project will be completed and whether our project is within budget or not. अब आप देखो कि कोई भी एक्टिविटी है, ईच एंड एवरी एक्टिविटी मस्ट डिलीवर सम प्रोडक्ट, दैट इज कॉल्ड डिलीवरेबल. तो जब तक हमारा प्रोजेक्ट कस्टमर को डिलीवर्ड नहीं हो जाता है तब तक हमें मॉनिटर करना है एंड इफ देयर इज सम ड्रिफ्ट फ्रॉम द टारगेट देन वी हैव replan to correct. Then is what is the project schedule? What is project schedule? So project schedule is a level of planning which shows dates. Dates means a start date of activity, a start date and finish date. Secondly, project schedule से किस activity के लिए कितने resource की requirement है, that we can know. So we can say that a project schedule tells us about a start and finish time of the project and how much resource will be required for those activities. So there are four main stages of creating a project schedule. First is ideal activity plan. This will make give you schedule of activity. Some activities may go parallelly, some activity may go sequentially. Then we can calculate risk involved in project executions. So that we will discuss in detail later on. Resource allocation and scheduled production will be separate chapter. So these are the four main stages of a project schedule. Abhi aap yaad karo, to humne discuss kiya tha project steps ka. ठीक है कि हाउ वी सिलेक्ट ए प्रोजेक्ट एंड देन वी आइडेंटिफाई द ऑब्जेक्टिव ऑफ द प्रोजेक्ट एंड वी आइडेंटिफाई इंफ्रास्ट्रक्चर देन वी एनालाइज द प्रोजेक्ट कैरेक्टरिस्टिक्स देन वी हैव टू आइडेंटिफाई प्रोडक्ट एंड एक्टिविटीज. प्रोडक्ट इज डिलीवरेबल, कस्टमर को जो हम देंगे दैट विल बी कॉल्ड प्रोडक्ट एंड उस प्रोडक्ट को बनाने में वी विल रिक्वायर एक्टिविटीज. तो एक्टिविटीज का आउटकम क्या है, प्रोडक्ट एंड दैट इज टैंजेबल प्रोडक्ट आई एम टॉकिंग अबाउट. देन वी हैव टू एस्टीमेट एफर्ट फॉर द एक्टिविटी, फॉर ईच एक्टिविटी हाउ मच टाइम विल बी रिक्वायर्ड एंड देन वी आइडेंटिफाई एक्टिविटी रिस्क. सो ऑल दीज थ्री फोर फाइव सिक्स वी विल डिस्कस इन द यूनिट थर्ड एंड द नेम ऑफ द यूनिट इज एक्टिविटी प्लानिंग एंड रिस्क मैनेजमेंट. ठीक है, तो अब हम बात करते हैं प्रोजेक्ट एंड एक्टिविटी की. आई थिंक कि आप सबों को पता है व्हाट इज अ प्रोजेक्ट एंड एक्टिविटी, बट सो प्रोजेक्ट व्हेनेवर वी टॉक अबाउट एनी प्रोजेक्ट लाइक सपोज हॉस्पिटल मैनेजमेंट सिस्टम कैन बी अ प्रोजेक्ट. हॉस्पिटल मैनेजमेंट सिस्टम, so this project must have number of activities. First we will design the project, then coding, testing, then we will train the customer, so training module. So all these will be called project activities. So a project is composed of a number of activities. Ab aap dekho ki koi bhi project tabhi start hoga जब कम से कम एक एक्टिविटी आपका रेडी टू स्टार्ट हो. सपोज दिस इज एन एक्टिविटी एंड इफ दिस इज अ रेडी टू स्टार्ट देन ओनली योर प्रोजेक्ट कैन स्टार्ट.
और प्रोजेक्ट कंप्लीट कब होगा, जब आपकी सारी की सारी एक्टिविटीज फिनिश हो जाएगा, यानी कि कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि ए प्रोजेक्ट विल बी कंप्लीटेड व्हेन ऑल एक्टिविटीज विल बी कंप्लीटेड। सो नाउ क्वेश्चन इज व्हाट इज एन एक्टिविटी। तो अब आप देखो कि आपने एक प्रोजेक्ट लिया और प्रोजेक्ट को डिफरेंट टास्क में डिवाइड किया, दैट ए पर्टिकुलर टास्क इज एन एक्टिविटी। सो दैट एक्टिविटी मस्ट हैव ए ड्यूरेशन, सो दैट विल बी अ स्टार्ट एंड एंड पॉइंट्स। सो सपोज दिस इज एन एक्टिविटी हार्डवेयर इंस्टॉलेशन, हार्डवेयर इंस्टॉलेशन इज एन एक्टिविटी। वी कैन रिप्रेजेंट दिस एक्टिविटी इन द सर्कल और इन रेक्टेंगल बोथ, वी विल सी लेटर ऑन ईच एंड एवरीथिंग। आप यहाँ पे केवल ये देखो कि ये जो है तो यहाँ पे इसके एक स्टार्ट टाइम होगा और एंड पॉइंट होगा, ठीक है। सो इफ दिस इज द स्टार्ट टाइम, पहला एक्टिविटी है तो स्टार्ट टाइम क्या होगा, जीरो डे। जब हम जीरो डे की बात करें इसका मतलब फर्स्ट डे का स्टार्टिंग, जीरो डे मीन्स लास्ट ऑफ जीरो, सो स्टार्टिंग ऑफ फर्स्ट डे। एंड इफ आई से दिस इज अ 4 बिट एंड एक्टिविटी इज हार्डवेयर इंस्टॉलेशन, सपोज इसको हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं लेवल दिया ए, ए एक्टिविटी, तो वी कैन राइट ए 4 बिट। अनदर एक्टिविटी कैन बी वी, एंड दिस एक्टिविटी कैन स्टार्ट व्हेन ए विल फिनिश, देन द स्टार्ट टाइम विल बी 4 वीक। And if this is the 3 week take, so the end of 7 week, the finish time. So that detail we will see whenever we will study about different tool. So activity ke paas kya hoga? Duration hoga, a start or end point hoga. Koi bhi activity hai, to activity ko resource ki requirement hogi. Resource means either it can be person, or it can be hardware, software. So coder, tester, all are the resources. Activity kya hoga? May be dependent on other activity. Jaise yahan pe humne baat ki B ki. To B activity kya hai? A activity pe dependent hai. Yani ki A activity jab finish hoga, to B start hoga. Ise hum bolte hain precedence. So A and B, so B is successor, A is predecessor, and this is arrow. So this arrow says about ki A, this is the precedence. A will happen or A will finish, then B will start. So now we have to identify activities, or identify activities ke liye project manager with their team, है ना, they have a brainstorming session, है ना, meeting करते हैं, brainstorming session करते हैं, उसके बाद we find out what will be list of activities. So list of activities को find out करने के लिए 3 approaches हैं. पहला approach है activity based approach. Second, product based approach. Product को deliverable भी कहते हैं, तो कई बार आपका deliverable based approach. और तीसरा approach जो इन दोनों के help से होगा, and that one is called hybrid based approach. तो एक एक करके हम देखेंगे. अब देखो activity based approach में हम क्या करते हैं कि कोई भी project है, suppose this is a project. So this project can be break down into different activities A, B, C. Again this can be break down. Again this can be break down. So here we follow work breakdown structure. WBS approach हम लगाते हैं, और उसमें क्या करते हैं कि top से bottom की तरफ हम चलते हैं, ठीक है। सो दिस इज ए हायरार्किकल डिकम्पोजिशन ऑफ ए प्रोजेक्ट टास्क इनटू सब टास्क। सो ए बी सी द सब टास्क, अगेन ए कैन बी ब्रोकन इनटू डी और ई,
अगेन डी कैन बी ब्रोकन इन टू एफ और जी. सो डिकम्पोजिशन ऑफ द टास्क इन टू सब टास्क. यहां पे अभी हम कोई ड्यूरेशन शो नहीं करते हैं, ब्रेक डाउन स्ट्रक्चर बनाते हैं, हायरार्किकल स्ट्रक्चर होता है, लेकिन यहाँ पे ड्यूरेशन ही देते हैं ना. यहाँ पे अभी हम प्रिसिडेंस की बात करते हैं, केवल हम लिस्ट ऑफ एक्टिविटी फाइंड आउट करते हैं विद द हेल्प ऑफ ब्रेक डाउन स्ट्रक्चर. अब ये ब्रेक डाउन स्ट्रक्चर का जस्ट एग्जाम्पल देखो, दिस इज अ प्रोजेक्ट. अब ये लेवल वन हो सकता है, ठीक है. इसको आपने ब्रेक किया, डिजाइन कैन बी वन एक्टिविटी, टेस्ट प्लान कैन बी अनदर एक्टिविटी, कोड टेस्ट. अब देखो ये कोड को भी फिर हमने दो एक्टिविटी में डिवाइड कर दिया, कोड ए कोड बी. सो दिस इज कॉल्ड सब टास्क, सब टास्क, सब टास्क. अब क्वेश्चन उठता है कि ये कहां तक इसको हम ब्रेक डाउन करें, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स टू अंडरस्टैंड. बहुत ज्यादा आपने कर दिया, सपोज करो आपकी डेप ज्यादा हो गई, डेप ज्यादा हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, लार्ज नंबर ऑफ एक्टिविटी हो जाएगा, स्मॉल स्मॉल लार्ज नंबर ऑफ एक्टिविटीज. और लार्ज नंबर ऑफ जब एक्टिविटीज हो जाएगा है ना, तो कई बार कुछ एक्टिविटी है ना प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं, कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जाएगी. तो वी डोंट हैव टू सो मेनी ब्रेक डाउन सो दैट की लार्ज नंबर ऑफ एक्टिविटी हमें प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है. तो हमें क्या करना है, और यदि बहुत कम रखा, सपोज करो आपने जो है दो ही लेवल तक रखा, यानी कि डेप्थ आपका ट्री डेप्थ स्ट्रक्चर नहीं होकर सैलो स्ट्रक्चर में आ रहा है, इस केस में क्या होगा कि कई बार हो सकता हो कि दो एक्टिविटी आपस में ए और बी है ना में ओवरलैप. तो इसको ब्रेक डाउन अधिक कर दोगे तो अधिक और अधिक, तो आपका एक्टिविटी क्या हो जाएगा, इंडिपेंडेंट हो जाएगा. तो हम कोशिश यही करते हैं कि लीफ और जितने भी एक्टिविटी कहां होगा, सारे एक्टिविटी लीफ नोड पे होंगे, जैसे ये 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 एक्टिविटी होंगे. जो लीफ नोड पे नहीं है, जो उसके अबव है, जिसके पेरेंट्स हैं, इसका मतलब है कि दैट इज अ दैट एक्टिविटीज कंसिस्ट ऑफ दीज टू एक्टिविटीज. जैसे यहाँ पे कोड, तो कोड एक्टिविटीज कोड ए एंड कोड बी को कंसिस्ट किया हुआ है, ठीक है. तो दिस इज अबाउट ब्रेक डाउन स्ट्रक्चर. ब्रेक डाउन स्ट्रक्चर से हम क्या करते हैं, लिस्ट ऑफ एक्टिविटीज निकालते हैं. अब इसमें क्या हो सकता है कि यदि हमारा कोई पास्ट सिमिलर प्रोजेक्ट की यदि एक्सपीरियंस है तो थोड़ा इजियर हो जाएगा टू फाइंड लिस्ट ऑफ एक्टिविटीज. अदरवाइज प्रोजेक्ट मैनेजर अपनी टीम के साथ ब्रेन स्टॉर्मिंग सेशन के हेल्प से दे विल ट्राई टू फाइंड आउट ए नंबर ऑफ एक्टिविटीज एंड दोज एक्टिविटीज विल बी ऑन लीफ नोड. लीफ नोड पे ही हम होगा, ठीक है. ये भी देखो अनदर एग्जाम्पल, MIS project. MIS means Management Information Systems. So there can be feasibility, analysis, design, manufacturing. Again they can be breakdown. So this is a level 1, level 2, level 3. If you find that the cost benefit can be another broken down, you can. But take care that there should not be a large number of activities. But सेम टाइम हमें ये भी देखना है कि हमारी एक्टिविटी ओवरलैप ना करती हो, यानी कि ना तो हम ज्यादा डेप्थ वाला स्ट्रक्चर को फॉलो करें, ना तो ज्यादा जो है शैलो स्ट्रक्चर को फॉलो करें. वी हैव टू टेक दोज स्ट्रक्चर विच कैन गिव अस एक्टिविटी जो आपस में ओवरलैप नहीं हो रहा है. तो ये आपने देखा पहला अप्रोच एक्टिविटी फाइंड आउट करने का. दूसरा अप्रोच है प्रोडक्ट बेस्ड अप्रोच. अब प्रोडक्ट बेस्ड अप्रोच में हम बात तो प्रोडक्ट करेंगे जो कस्टमर को डिलीवर होगा, सो इट विल गिव यू लिस्ट ऑफ डिलीवरेबल प्रोजेक्ट. तो आप कहोगे कि सर इसमें एक्टिविटी कहाँ इन्वॉल्व हो गया. एक्चुअली क्या है कि जो प्रोजेक्ट का डिलीवरेबल होगा, प्रोडक्ट होगा, उस प्रोडक्ट को प्रिपेयर करने के लिए, उसको बनाने में आपको एक्टिविटीज विल बी इन्वॉल्व. सो यू हैव टू आइडेंटिफाई द ऑर्डर इन विच these have to be created and work out activities required to create those product. तो यदि आपका product है, मान लो suppose करो कि this is a P project and you have a product P1, maybe P2, maybe P3. So these are the product.
अब इस प्रोडक्ट को करने के लिए हमें एक्टिविटीज की जरूरत पड़ेगी. सो एक्टिविटीज विल बी रिक्वायर्ड टू प्रोड्यूस पी वन, एक्टिविटीज विल बी रिक्वायर्ड टू प्रोड्यूस पी टू, पी थ्री. दिस इज आर एग्जाम्पल ऑफ प्रोडक्ट ब्रेकडाउन स्ट्रक्चर. दिस इज द प्रोजेक्ट इन्वेंट्री कंट्रोल प्रोजेक्ट. इन्वेंट्री कंट्रोल प्रोजेक्ट हैव इन्वेंट्री डेटाबेसेज, आइटम प्रोसेसिंग, मैनेजमेंट रिपोर्टिंग. दीज आर नॉट एक्टिविटीज, दीज आर द प्रोडक्ट. आइटम डेटाबेस, वेंडर डेटाबेस, आइटम परचेजिंग, आइटम सेल्स. सो वी कैन गो, सो दिस इज ऑल्सो कॉल्ड प्रोडक्ट डेटा फ्लो. प्रोडक्ट डेटा फ्लो. तीसरा अप्रोच इज हाइब्रिड अप्रोच. इस अप्रोच में दोनों अप्रोच है. अब आप देखो, दिस इज योर प्रोजेक्ट, ये इंस्टॉल सिस्टम, दिस इज योर प्रोडक्ट डिलीवरेबल. सॉफ्टवेयर कंपोनेंट, इट इज अ प्रोडक्ट. यूजर मैनुअल, प्रोडक्ट. ट्रेनिंग कोर्स मटेरियल, इट्स अ प्रोडक्ट. अब आपको इंस्टॉल सिस्टम को जो कैसे बनेगा ये, तो इसके लिए दीज आर द एक्टिविटीज. दीज आर एक्टिविटीज. यू विल एनालाइज रिक्वायरमेंट, आउटलाइन डिजाइन, डिटेल डिजाइन. सो दीज आर डिफरेंट एक्टिविटीज. हियर सॉफ्टवेयर कंपोनेंट, दिस इज अ प्रोडक्ट एंड दीज आर एक्टिविटीज. These are the activities. So, till now, what we studied? We studied what is activity planning, what is the objective of activity planning, and why we require a project schedule, and how a project schedule will help us in completing the project in time or within budget. So, in next class, we will study about activity network model. Thank you.